आज आपको इधर का वेदर दिखाते हैं कैसा चल रहा है। अभी तो आपको कोई स्नो नज़र नहीं आ रही होगी। ठीक 2 घंटे बाद आपको स्नो दिखाएंगे। हमारे साथ रहिएगा। जी व्यूज़ कैसे हैं? सब ठीक ठाक हैं। स्नो शुरू हो चुकी है, स्नो पड़ रही है। 3-4 दिन पहले से, तकरीबन हफ्ता पहले से आया हुआ था साइन ग्लेजर का, और ये स्नो फॉल चल रही है। अभी इतनी ज़्यादा हुई तो नहीं, क्योंकि स्टोर में जब आप कोई चीज़ लेने जाते हो तो मास्क जो है वो आपको पहन के फिर ही अंदर जाने की इजाज़त है, वैसे नहीं आपको इजाज़त। मैं वालमार्ट से मिल्क लेने आया था, कुछ और सामान था वो लेने आया था मैं, अब लेके मैं घर जा रहा हूँ।